आप सभी का स्वागत है हमारे नए कुकिंग चैनल शेट्टीज वैरायटी किचन में जहां हम आपको अलग अलग प्रांतों के विभिन्न रेसिपीज दिखाएंगे तो चलिए आज की रेसिपी की ओर दोस्तों आज हम आपके सामने ले आए हैं एक ऐसी चीज कि जो सभी को पसंद है महाराष्ट्र में तो बहुत फेमस है उकड़ी मोदक संकष्टी चतुर्थी रविवार को है इसीलिए हम आज फ्राइडे को नॉनवेज के जगह पर ऐसी चीज लेके आए जो सभी को पसंद है बहुत लोगों ने डिमांड किया था तो आज इस मोदक बनाने के लिए भी हम एक मोदक स्पेशलिस्ट लेके आए उससे पूछेंगे कितने साल से तुम्हें कितने वर्ष मोदक बनाते लहनपणा पास मला आवड़ होती मोदक बनवाई थी बनवते तो आज का स्पेशल वैरायटी में व्यंजन है गणपती की प्यारी व्यंजन उकडीचे मोदक चलते हैं साहित्य ओर दोस्त उकळी के मोदक बनाने के वाला साहित्य जी आपण काय काय माप घेतलंय या तांदळाच्या पिठाचं वगैरे अर्ध ग्लास तांदळाचं पीठ घेतलंय दोन नारळाचे पीस घेतले आणि चारशे ग्राम गुळ घेतलाय ले, वेलची पावडर आहे किसमिस आहे मीठ आहे आणि ड्रायफ्रूट एक समझ दोस्तों अब बन चलते हैं उकड़ी मोदक बनाने की ओर दोस्तों अब शुरुआत में हम ढाई गिलास पानी लेंगे पानी उबलने के लिए रखेंगे ढाई गिलास पानी ये जो माप लिया है आपने गिलास का माप लिया है जितना हमने आटा लिया है उतना ही हमें पानी लेना होता है अब देख रहे हो ढाई गिलास पानी डाला है तो पानी बरबर तुम्हें थोड़ा सा थोड़ा अच्छा ताई ने घी डाला है अंदर दोस्तों ये जो संकष्टी चतुर्थी के दिन गणपति बप्पा के लिए जो फास्ट रखते हैं और गणपति बप्पा का प्रिय व्यंजन है उकड़ी के मोदक तो हम अभी उकड़ी के मोदक आपको कैसे बनाते हैं दिखा रहे हैं उसके लिए हमने शेट्टीज वैरायटी किचन में हमारे एक कुक है जी इन्होंने बुलाया है जो हमें बनाए बताएंगे कि कैसे बनाया जाता है ये कुक उसकी और ही हम बढ़ रहे हैं आप देख रहे हो बहुत लोगों की फरमाइश थी कि मोदक कैसे बनाए जाते हैं उकड़ी के मोदक कैसे महाराष्ट्र में बहुत फेमस है तो ये कैसे बनाए जाते हैं तो आपके लिए हम ले आए हैं पानी उबल रहा है अब शायद हम इसमें नमक डाल रहे हैं नीता ताई थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं ले हुए पानी में नमक डालने के बाद ये जो मोदक है बहुत फेमस है महाराष्ट्र में अब हम इसमें जो चावल का आटा लिया है हम इसमें डाल देंगे तो इजीली थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा देखा आप देख रहे हो किस तरह डाला जाता है गैस की आंच थोड़ी सी छोटी कर दी है उन्होंने इसे इस तरह दोस्तों देख रहे हो आप इस गर्म पानी में आटा डालने के बाद यह कैसा हुआ है ढक्कन लगाकर एक के लिए हमें रखना होगा और अब चलते हैं हम अंदर की जो फीलिंग है मोदक के अंदर जो फीलिंग है वो बनाने की ओर अब हम शुरुआत करते हैं फीलिंग बनाने के लिए मराठी में से चून कहते हैं जो मोदक के अंदर होता है तो पहले हमने एक चम्मच घी लिया है इसके अंदर गॅस की आज थोडीशी धीमी कर दी गॅस फास्ट के बाद अब इसमें कोपरा डालंगे गणपतीच सर्वात आवडतं व्यंजन म्हणजे मोदक आणि मोदकाची डिमांड महाराष्ट्रामध्ये खूप आहे सर्वांना माहिती आहे खूप जणांना येत असेल पण कसे बनवायचे आपण ऑर्डर घेतो बाहेरून मागवतो आज तुमच्या सर्वांसाठी मी घेऊन ले, आलो आहे उकडीचे मोदक महाराष्ट्र के लोगों को पता है कि मोदक कैसे बनाया जाता है अब हम इसके अंदर ये जो मैंने कहा आपको गुड़ पाउडर लिया है वो भी डाल आवड़ है, कि है मोदका मोदक वर्ण ही एक अः कृति मोदक बनवे वलन ही एक कलाकृति जी मन तो खूब जाना जमत नहीं कारण आजकल कसा फैशन मध्य सर्व सर्वानी सा हाथा ही बन एक गोष्ट है लापणा आप देख रहे हो कि कि आजकल फैशन के हिसाब से सबके घर पे साचा है और साचे में ही सब बनाते हैं लेकिन ये जो ओरिजिनल मोदक हाथों से बनाना जिससे कलाकृति होती है बहुत कम लोगों को आती है पुराने लोगों को तो, तो आती होगी लेकिन नए जमाना ऐसा है कि सब साचे में ही बनाते हैं और गणेश चतुर्थी हो गणेश गणपति जब आते हैं तभी ये सभी घर पर बनता है जो नहीं बनाते वो बाहर से लेके आते हैं अंगार की चतुर्थी हो गणेश चतुर्थी हो तो मोदक के सिवाय ये गणेश चतुर्थी हो या कोई भी उपास हो नहीं होता मैक्सिमम लोग मोदक का ही उन्हें भोग चढ़ाते हैं तो आप देख रहे हो कलर भाई काफी खूबसूरत कलर आहे कसे मराठी में चून केते हैं। हम हिंदी मे फिलिंग भले केते हैं लेकिन मराठी मे ह्याला आपण चून म्हणतो मोदकाच्या आतला चून जो असतो आपण आपल्या शेट्टीज व्हरायटी किचन मध्ये मोदक स्पेशलिस्ट नीता ताईंना घेऊन आलो आहे तुम्ही आतापर्यंत एका वेळात किती असे मोदक बनवले आहेत ताई खूप सारे एका वेळात म्हणजे एकवीस असेल एकावन्न एकावन असेल एक एक अच्छा एकशे एक, एक मोदक बनवण्याचा तुम्हाला म्हणजे एका वेळेत हे खूप मोठी गोष्ट आहे आज तुम्हाला आजच्या जमान्यात मात्र सगळे रेडीमेंटच आणतायत आणि तुम्ही हे बनवताय खूप मोठी गोष्ट आहे तुम्ही एखादी गणपतीलाच बनवता की ऑर्डर वगैरे घेता तुम्ही ये फक्त गणपतीला बनवता तुम्ही संकष्टी अच्छा अच्छा संकष्टी आणि गणपतीला तुम्ही बनवता म्हणजे व्यावसायिक रीत्या तुम्ही करत नाही हे फक्त आपल्या स्वतःच्या घरासाठी करता आणि आमच्या वर आमच्या विनंतीवर तुम्ही आज आला हो अभी जो ड्राई फ्रूट पावडर है अब इसके अंदर ड्राई फ्रूट पावडर डालेंगे जो ने बदाम और इसमें हुई है देखो किसी कितने खूबसूरत से छोट थोड़ा थोड़ा डाल देते हैं देखिए आप कलर ही देखिए मस्त और ब्यूटीफुल कलर आया है आप देख सकते हैं है, साखरे से मोदक होता ना, और है ना गुड़ा चा जाकर साखरे यूज किए पर हेल्थ के लिए आजकल सब गुड़ का ही उपयोग करते हैं और अब ये जो मनुका कहिए इसका उपयोग हो रहा है आप देख रहे हो कितना मस्त कलर आया है उसकी फिलिंग को तुम्हें पहू सकता आज मैं जा मराठी बोलते कारण मोदक हे मराठी लोकानी जास्त बनवत आणि खूप जणांना मला खूप जणांची विनंती होती आणि हा रविवारी संकष्टी चतुर्थी आहे म्हणून मी या शोकाने नॉनव्हेज न घालता तुमच्यासाठी घेऊन आलो आहे उकडीचे मोदक आणि त्यासाठी मी स्पेशली जे मोदक बनवण्यात ज्यांच्याकडे प्रावीण्य अशा नीटताईन ना घेऊन आलो आहे तुमच्या समोर के आप देख व्हरायटी हो किचन मे महाराष्ट्र स्पेशल गणपती बाप्पा का व्यंजन जो बहुत प्रिय है मोदक उकड़ी के मोदक कहते हैं इसे मराठी मराठी में मेरे साउथ इंडियन फॉलोअर्स को भी पता होगा बहुत से जो मुंबई में रह के गए हैं ये मोदक और बहुत साउथ से भी मुझे यह बहुत डिमांड थी और मुझे कहा गया था बहुत से मैसेज आए मैसेंजर पर कि मोदक कैसे बनाते हैं ये जरा बताइए आप तो आज उन सभी के लिए और सभी फॉलोअर्स के लिए हम ले आए हैं उकड़ी छे मोदक आखिर में इसमें हम वेलची की जो पाउडर ली है इलायची पाउडर वो डालेंगे वेलची पाउडर से एक सुगंध आ जाता है कोई भी चीज में हमने हम ब, कुछ भी बनाते हैं शीरा बनाते हैं या और कोई मीठा व्यंजन बनाते हैं तो उसमें वेलची की पाउडर डाली जाती है तुम्हें तो पाऊ सकता कितनी सुंदर कलर आ मोदाना मुतका चातले चून अपन जो मराठी बंटो या हिंदी में आप कहूंगे तो फीलिंग जो अंदर की जाती है मोदक के अंदर वो रविवार को संघ है तो बहुत लोगों ने कहा कि कोई आप उपवास के पदार्थ बनाते हो तो गणपति बप्पा का व्यंजन बनाइए तो उनके सभी मेरे फॉलोअर्स के लिए आए हैं हम चिट्टी वाले किचन में उकड़ी छे मोदक तो। आता है, ला ताई। आता है ला ना ताई आता हेला कितने वे ठंड करावा लगे अच्छा त्याच्यानंतर आपण त्या जे आपण पीठ बनवलंय त्या ते तुम्ही हे फील करा बरोबर दोस्तो एक दस पंधरा मिनिट थंडा करणे बाद जो आटा हमने किया है उसमें हम फिल करेंगे दोस्तों देख रहे हो आप ये चावल का आटा अब हम इसे इस तनात निकालेंगे और फिर मराठीत आपण म्हणतो ना ते मळावं लागेल कारणाचं पीठ आता आपल्याला हे जे पीठ आहे हे दिसतंय तुम्हाला तांदळाचं पीठ ह्याला हाताला थोडस तूप लावून ते मळायचंय आता निताताई हे पीठ मळत आहे तुम्ही पाहू शकता थोडासा लगाया उन्होंने हे तांदळाचं पीठ हे व्यवस्थित मळता आलं पाहिजे मी तुम्हाला पहिलंच सांगितलं ही एक जी जे नैपुण्य आहे हे खूप कमी लोकांकडे असं नैपुण्य असतं हे मोदक बनवणं हे आजकालच्या जनरेशन मध्ये साचे आणून सर्व बनवून टाकतात म्हणून हम हम आप हमारे किचन हम है मोदक स्पेशल नीता आप देख सकते हो ये जो आटा है चावल का वो किस तरह उसको बुंदा गया है मराठीत आपण बोलू तर त्याला ता कसा मळलेलं आहे आता त्याला आपण कसं काय करायचं दहा मिनटासाठी ह्याच्यावर तुम्ही हे टोपे गालून हाँ इसको हम 10 मिनट के लिए ऐसा ही बंद कर कर छोड़ देते हैं दो आटा पूरा तैयार हो गया है अब देखिए कैसे बनाए जाते हैं मोदक मराठे कसे वड़े जाते हैं मोदक तुम्हें पहू शकता नीता ताई कसे वड़ता है मोदक तुम्हें पहू शकता थोड़ा तेल थोड़स पानी मिक्स कराए देख रहे हो कलाकृति नैपुण्य जे मोदक बनना चाहिए प्रैक्टिस या का संग लहानपनापुर हे जे मोदक बनवते बचपन से मिताता ही मोदक बना रहे तो आप देखिए कि किस तरह मोदक बना रहा है ये गणपति का प्रिय व्यंजन मोदक उकड़ी चे मोदक तुम्हें पहू शकता है बो त्यांनी एक या तांदळाच्या पिठाची वाटी बनवली आणि आता बघा हे जे आहे हे नैपुण्य खूप कमी लोकात असत मला नाही वाटत की आजच्या पिढी ज्या आहे जास्त लोकांना येत येत असतील कारण जे साचे आले आहेत तर साच्याचाच उपयोग केला जातोय हे तुम्ही पाहू शकता येसी बाब कोण मिलेगा का शेक्टीज व्हरायटी किचन हम मोदक स्पेशल आज का जी संकष्टीय रविवार उसके लिए स्पेशली मी आज आपले फ्रायडे जगह पर लेके आया हूं स्पेशली ये है जब मोदक आप देख सकते हो मोदक स्पेशल इस नेता की ये, ये। मोदक नीताताई के मोदक आप देख रहे हो इस पे शायद उन्होंने देखिए ये है डिजाइन के लिए केसर ये देखिए केसर लिया है थोड़ा सा और उसके ऊपर हम ये केसर लगाएंगे ये देखिए कितने मस्त हो गए देखिए आप देख सकते हो और एक बार दिखाता हूं आपको ये देखिए एक एकाच शंबर एक म्हणजे हे नैपुण्य खूप कमी मी लोग बोलो तुम्हारा आप देख सकते हो उकडीचे मोदक महाराष्ट्र में ये जो गणपती उत्सव होता है संकष्टी चतुर्थी अंगार की चतुर्थी में ये हमेशा हरेक के घर पे या तो ऑर्डर से लेके आते या साचे में बनाते हैं लेकिन ये मोदक रहते ही है तुम्हें बहु सकता हे कशा प्रकारे हे उकडीचे मोदक बनवले जात आहेत तुमच्यासाठी स्पेशल जे माझे फॉलोअर्स आहेत त्यांच्या आग्रहानी आग्रहासाठी मी आज निताताईंना सांगितलं की येऊन तुम्ही मोदकची एक रेसिपी दाखवा खंडांचे मी मोदक आधीही खाल्लेले आमच्या गणपतीच्या अंगणवेळी त्यांना त्या माझ्या रिक्वेस्ट वर ते आल्या आहेत तुम्ही पाहू शकता कसे वळतायत त्या मोदक कितने खूबसूरत रहे आप देख रहे हो मोदक ये देखिए ये देखिए और इस पर एक केसर लग जाए तो सोने पे सुहागा सकता तुम्हें अच्छा ऐसे ही अब और थोड़े मोदक वो बनाएंगे दोस्तों अब ये देखो अब कड़ाई दिख रही है आपको हमी तुम्हारा कड़ईत कशा प्रमाणे बनवू शकतात तर हे अजून कशा कशा आपण बनवू शकतो हे मोदक मध्ये फॉलोअर्स आहेत त्यांच्याकडे समजा कुकर वगैरे नसेल तर आपण त्यांना या कडाईमध्ये कसं बनवायचं हिच तर जाता है कढई में मध्ये कढई तो सबके पास रहती है नारियल का पत्ता भी सबके पास रहता है और ये छाननी है आप देख रहे हो इस तरह इसे पानी उबल रहा है रा केले का पत्ता आणि ह्याच्यामध्ये हे जे पाण्यात आणि हे मुख्य गोष्ट आहे ना हे पाणी मी डुबाकर हिने हे करतो मोदक वळल्यानंतर पाण्यामध्ये हे भिज डुबवायचे म्हणजे ते फुटत नाही हे कसा डुबवतात फुटत नाही अच्छा, आप। लगा लगा। अच्छा। अब देख देखिया व्हरायटी किचन मे नीता वही नी के हाथ के नीता ताई के हाथ के मोदक आपके लिए ले आए हम देखिए ये देखिए ये देखिए अच्छा सवारी ठहु जाता अपन ऊपर ही रख सकते हो तो सो बैंड नहीं होंगे वो नहीं होता ना अच्छा अच्छा त्यौहार आता झाकंटे हवाई से कितनी वेल्ट हवाई से अच्छा तो किती था? बारा ये के लिए इस तरह रखना है अब देखते मिनट के बाद मिलते हैं हम दोस्तों हो गया है। अब हम इसको ढक्कन निकाल देंगे ये देखिए वाव ये देखो ये है हमारे उकड़ी के मोदक आप देख सकते हो कलर तैयार वही बाहर का ठंडा तो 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 वाला थोड़ा वे तो अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे दोस्तों मोदक ठंडक हो चुके हैं अब देख रहे हो आप कि ये खूबसूरत मोदक जो उकड़ी के मोदक अपन मराठी बनते गणपति का सबसे प्यारा व्यंजन उकड़ी के मोदक तो मिलते हैं अगले हफ्ते कोई नई डिश लेकर थैंक यू